तो आज से सिर्फ 1-2 दिन पहले की बात है। मैं ऐसे यूट्यूब सर्व कर रहा था एंड आई केम अक्रॉस अ रियली इंटरेस्टिंग लुकिंग टाइटल एंड थंबनेल एंड ये एक्चुअल में एक पपेट शो था। सो एक पपेट शो कितना ही इंटरेस्टिंग हो सकता है, राइट? राइट? वेल, टर्न्स आउट आई वाज डेड रॉन्ग। That puppet show was some of the best videos I've ever watched in my entire life. इससे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स पपेट शो मैंने ना तो आजकल देखा था और ना ही कभी देखने वाला हूँ, बिकॉज द वे द पपेटियर कंट्रोल द पपेट, ऐसा लग रहा था कि उस पपेट को पता है कि उसे कोई कंट्रोल कर रहा है एंड ही जस्ट केप्ट लुकिंग अराउंड होपलेसली। उस पपेट के ना तो एक्सप्रेशंस चेंज होते हैं और ना ही आइज़ चेंज होती हैं, just stays the same. And it was such an interesting concept. I was so fascinated by it. और आजकल ऐसे पपेट शोज देखने को मिलते कहाँ पर हैं? तभी मेरे मन में एक ख्याल आया, इस पपेट्री रियली दैट ग्रेट? बिकॉज वो मेरी लाइफ का पहला पपेट शो था जो मैंने यूट्यूब पे बैठ के देखा था एंड आई वाज लाइक फक, आई एम माइंड ब्लोन. Let us explore some more of him. And turns out, puppetry is so fucking OP. And I'm not even joking at this point because it's just pure facts. Puppetry ऐसे ऐसे emotions को आपके सामने कन्वे कर सकती है ना तो आपने कभी सोचा होगा और ना ही कभी ठीक से जाना होगा. Puppetry is just next level art. मानो या ना मानो. Puppetry is such an interesting concept in itself. आप एक नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट को लेते हो जो कि इनएनिमेट है, जिसकी ना तो खुद की फीलिंग्स हैं और ना तो वो कहीं जा सकता है, एंड यू टर्न इट इनटू अ मूड ऑफ स्टोरी टेलिंग. एंड आई हैव अ थियरी ऑन दिस. मुझे लगता है पपेट्री इज़ इन आवर बायोलॉजी. जब हम लोग छोटे से बच्चे थे, खिलौनों से लेकर एक्शन फिगर्स तक हमने सब खेले हुए हैं एंड हम लोग उन्हें नाम दिया करते थे. नाम से लेकर उन्हें अपने खुद के वर्ल्ड में बसाया करते थे एंड इट यूज्ड टू बी सो होलसम. किड्स आर सो क्यूट अंटिल दे शिट ऑन यू. हम लोग बचपन में इन सब चीज़ों से खेला करते थे एंड वी यूज्ड टू थिंक कि ऐसा क्यों होता है आखिर. पपेट्री इतनी ज़्यादा फैसिनेटिंग क्यों है? ये हर जगह है. पपेट्री एक्चुअली प्रीडेट्स एक्टिंग एंड आई रिकमेंडेड कि आप खुद जाके देखो थोड़े से पपेट शोज जो यूट्यूब पे अवेलेबल है. इट इज़ लाइक सो मच मोर वर्थ इट टू वॉच. दिस इज़ प्रीटी मच इट. गुड बाय. सो हे, आई एम बैक और मुझे पता है आप लोगों ने मुझे मिस किया होगा. लाइक आई कैन सी इट थ्रू योर आइज ब्रो.